ये क्या कर रहा है भाई? कैंसर पेशेंट के लिए भाई डोनेशन मांग रहा है। So elegant, just looking like a wow. वो दो की दोनों एक ही तरह का कपड़ा पहनी है। अम्मा बिटिया तो नहीं थी, या किसी एक कंपनी में काम करती हैं दोनों साथ में, एम्प्लॉइज। वाह चाचा, रॉन्ग साइड बिना हेलमेट मोबाइल। कितने का चालान कटेगा इनका? 1700 का। वाह भैया, केक को कट रहा है उधर। किसका बर्थडे बना रहे हो? लड़कों लड़कियों मिलके। ये देखो गाइस, बैटरी मंगाया हूँ गोप्रो की, अभी एक खत्म हुई है, नई लगाया हूँ। देखो पूरी 100% भी नहीं है, काफी दिन से चार्ज नहीं किया था ना।